Ladies and gentlemen, the F-16 aircraft. F-16 तैयारे को नंबर 9 स्क्वाड्रन के ऑफिसर कमांडिंग विंग कमांडर आसिम राजा उड़ा रहे हैं। The aircraft is now demonstrating a split S maneuver. स्प्लिट एस मैनूवर कंप्लीट करने के बाद विंग कमांडर आसिम राजा परेड वेन्यू की जाने बढ़ रहे हैं और सलामी के चबूतरे के ऐनू पर आप मुशाहिदा कर सकेंगे F-16 की मैक्सिमम रेट टर्न कैपेबिलिटी का मुजाहिरा। Ladies and gentlemen, the aircraft would now be performing max rate turn. परेड वेन्यू के ऐनू पर F-16 तैयारा मैक्स रेट टर्न मुकम्मल करते हुए। The aircraft is now pulling up and carrying out a readjustment turn for the next maneuver and would now be performing a loop in front of you. शराबे कोहन फिर पिला साकिया, वही जाम गर्दिश मिला साकिया, मुझे इश्क के पर लगा कर उड़ा, मेरी खाक जुगनू बनाकर उड़ा। परेड वेन्यू के दाएं जानिब से आते हुए आपके सामने अब एक मर्तबा फिर एक लूप का मंजर। Ladies and gentlemen, the aircraft is now performing a loop. Once again, the aircraft is pitching up and carrying out a readjustment turn for the next maneuver, which would be the Cuban 8 from the left side. नंबर 9 स्क्वाड्रन पाक फिजाइया का सबसे पुराना और सफ़े अव्वल का स्क्वाड्रन है जो अपनी जंगी खिदमत के लिहाज से एक दरख्शां तारीख का हामिल है। इस स्क्वाड्रन के 7 स्क्वाड्रन कमांडर्स पाक फिजाइया के सरबराह रह चुके हैं और अब परेड वेन्यू के बाएं जानिब से आते हुए विंग कमांडर आसिम राजा क्यूबन 8 का मुजाहरा आपके सामने पेश करेंगे। क्यूबन 8 का पहला हिस्सा मुकम्मल हुआ और अब दूसरे हिस्से को मुकम्मल करने के लिए विंग कमांडर आसिम राजा फजा में बुलंद हो रहे हैं। नर्म दमे गुफ्तगू, गर्म दमे जुस्तजू, रज़्म हो या बज़्म हो, पाक दिल पाक बाज। Ladies and gentlemen, where the F-16 aircraft flies faster than the speed of sound, at the same time the aircraft has the capability to fly at a very slow speed. The aircraft is now adjusting to perform the high alpha pass in front of you. F-17 की तरह F-16 तैयारा भी इंतहाई कम रफ्तार पर परवाज करने की सलाहियत रखता है और इसी सलाहियत का मुजाहिरा विंग कमांडर आसिम राजा आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। परेड वेन्यू के दाएं जानिब से आते हुए हाई अल्फा पास आप महसूस कर सकते हैं कि तैयारी की रफ्तार बतदरीज कम हो रही है। Ladies and gentlemen, after the high alpha pass, the aircraft would also demonstrate muscle climb. हाई अल्फा पास के इख्तिताम पर पूरी घनगरज के साथ ये तैयारा फजा में इंजन के जोर पे बुलंद होगा और आप एक मसल क्लाइंब का मुजाहरा भी देखेंगे और ये ख़वातीन हज़रात परेड वेन्यू के ऐनू पर फजा में सफ़ेद चांदनी बिखेरता पाक फिजाइया का F-16 तैयारा सलामी के चबूतरे के ऊपर से गुजर रहा है। Ladies and gentlemen, demonstration of muscle climb by the F-16 aircraft. Now, the aircraft is adjusting for the final maneuver of its display today, which is the vertical roll. ये पूरब ये पश्चिम चकोरों की दुनिया, मेरा नीलगू आसमां बेकराना। वो
खातिन हज़रात, परेड वेन्यू के एन सामने इंतहाई तेज रफ्तारी के साथ नीची परवाज करते हुए विंग कमांडर आसिम राजा अपने आखिरी मनूवर के लिए परेड वेन्यू के एन सामने से परवाज कर रहे हैं। और ये फजा में बुलंद होते हुए कौम को अलविदा कहते हुए विंग कमांडर आसिम राजा ये फजा में कुमकुमे बिखेरता पाक फजाइया का F-16 तैयारा इस्लामाबाद की फजाओं में गुम हो रहा है।